बर्तन। और ये है मलाई मैंने जमा की हुई थी, अब इसको मैं निकालने लगी हूँ। बस ये देखिए इस तरह से करते जाएंगे, फ्राई करते जाएंगे। जैसे जल्दी है बर्फ आ जाती है, गर्मी बहुत है आज। खिलाते जाओ। डाल रही हूँ अभी इसकी, ये देखें कितनी ज़्यादा, ये तकरीबन किलो मलाई थी। ये ज़रा निकल जाता है तो उसको मैं ठंडक में रख दूँगी, ठंडा होने पे रख दूँगी ताकि बस ये देखिए ये गर्म हो गया। मक्खन में से